जग्गू एक चुलबुला बंदर था जो जंगल के किनारे रहता था। एक दिन उसकी नजर एक बड़े आम के दरख्त पर पड़ी। पहले दिन उसने एक आम तोड़कर खाया और सोचा, बस ये उसका छोटा सा खजाना। रोज वो आता, दरख्त के साए में बैठता, गाने गाता और आम खाता। जब मौसम खत्म होने लगा, जग्गू ने बचे हुए आम जमीन में दबा दिए। अगले साल वहां छोटे पौधे उगाए। जग्गू खुश था कि उसने अपने लिए और दोस्तों के लिए एक नया बाग बनाया।